रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम अलहदल्ला इससे पहले शराय फातिहा पर हम उसका उसके माने और छोटी सी तशरी कर चुके हैं अब इंशाल्लाह आगे बढ़ते हैं आज हम थोड़ी सी गुफ्तगू कु करेंगे आउज़बिल्ल पर बिस्मिल्लाह पर और जहाँ से पहला सिपारा अली मीम शुरू होता है हरूफ मुख पर इसे ख़त्म करके फिर इन शु बबन्ना से शुरू होंगे हम कुरान जब नाजिल हुआ और जिस ज़बान में लिखा गया उस वक़्त ना तो उस पर नुक़े होते थे और ना जेर ज़बर पेश होती थी तो बताइए हमारा क्या हाल होता आज अगर कुरान उस तरह होता हमारे पास कि ना हमें मालूम है कि अलिफ पर यहाँ पर ज़बर पढ़नी है और दाल पर पेश पढ़नी है रब बे के नीचे नुक्ता नहीं है तो क्या हाल होता हमारा मेरे अजीज़ हो मेरे बुजुर्गों सोचो ज़रा ना इस पर अराफ़ था ना अलिफ था ना बे के नीचे नुक्ता ना ते के ऊपर दो नुक्ते ना पेश ना ज़ेर ना ज़बर और अहले ज़बान होने की हैसियत से अरबों के लिए कोई ये मुश्किल भी नहीं था हर अहले ज़बान जो ज़बान का बोलने वाला होता है उसकी ज़बान अगर वो उस पर क़दर है लिखी जाए तो नुक़े और जेर ज़बर की उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होती ऐसे अरबों को भी नहीं थी अलहदुल्ला आज हम उर्दू बोलने वाले हैं बग़ैर नुकतों के आप उर्दू लिख दीजिए इन शाह पढ़ते चले जाएंगे मगर हम तो आज के बारे में सोच रहे हैं कि आज चौदह सौ साल बाद हमारा क्या हाल होता है इन नुक़तों और अहराब के साथ भी नहीं पढ़ा जाता हमसे तो तो ना होता तो क्या होता ना ये ये आराब और फिर ये नुक्ते वग़ैरह उमवी दौर में लगाए गए इसके ऊपर ना जो आज तक हम तक पहुँची है ये अंदाज़ा लगाइए कि दीन का काम करने वाले मतलब उन्होंने किस किस तरह तोजा दी है ने इस कुरान को बैठ कर गौर कर तक ये तक मालूम कर लिया है कि कुरान पाक की कुल आयत छः हज़ार हैं आयतें जैसे जहाँ नुक्ता लगा हुआ होता है छः हज़ार हैं और कुल कलमात जो है जो इसके कलमात हैं वो सत्तर हज़ार हैं और उसके कुल हरूफ अल्लाह अकबर तीन लाख चालीस हज़ार सात सौ हैं ये नहीं कह दिया कि तीन लाख से ऊपर तीन लाख चालीस हज़ार सात सौ इसके हरूफ हैं और आधा कलाम पाक सूरा कहफ की आयत में जहाँ पर वल लत्तफ़ आता है उसकी फे पर पूरा कलाम पाक आधा हो जाता है अल्लाहबक पर ये देखिए ये महफूज कर लीजिए इन ये बातें जो है ये नॉलेज की मद में आती हैं कि हमें इनका इलम रहे ये तहक़ीक शुदा बातें हैं जो मैंने बताए हैं आपको कि कितने हरूफ हैं और ये बड़े बड़े मुफसर ने अपनी तफसीरों में लिखा है ये उसके बाद इस पर ये ज़ेर ज़बर और पेश और आलाब लगाए गए ना अब हम देखते हैं जब कलाम पाक ख़त्म होता है हम क़ुरान पाक शुरू करते हैं बड़े बड़े फुका लिखते हैं कि क़ुरान को पढ़ने से पहले अल्लाह ने बताया अल्लाह अकबर पर क्योंकि अल्लाह को मालूम था कि शैतान ने अल्लाह के सामने कसम खाई थी और अल्लाह की कसम खाई थी कि मैं तेरे बंदों को जो है ना वो बहकाऊंगा ज़रूर कुर्तुबी लिखते हैं कि उसने हलफ उठाया हुआ है कि मैं तेरे बंदों को बहकाऊंगा तो अल्लाह ने क़ुरान में फ़रमाया फ़ायज़ा करातल कुराना फस शैतानिर रजीम जब तुम कुरान पढ़ने लगो तो अल्लाह की पनाह मांग लो क्या आउज़ शैतानिर रजीम ऐ अल्लाह मैं तेरी पनाह मांगता हूँ मैं ये कुरान खोल कर पढ़ने वाला हूँ शैतान से मेरी मुझे पनाह दे मुझे प्रोटेक्ट कर उसके वसवसे से उसकी दरअंदाजी से गौर करें यह आम बात है शैतान के वसद से वैसे नज़र नहीं आते कभी दिल में सोच लीजिए कि कुरान पाक पढ़ना है फ़ौर ही ख्याल आएगा ओ यार उसकी कॉल आई हुई थी जवाब नहीं दिया अभी तक तो बड़ी इंपॉर्टेंट कॉल थी या मेरी बहन बेटी को ख्याल आ जाएगा आने वाले होंगे वो खाना गर्म कर लूँ उनके तो कपड़े स्त्र नहीं किए मैंने मेरे भाई को ख्याल आएगा कि अभी टीवी का ये प्रोग्राम आना था तो देखा ही नहीं हमने ये ही वो वसवसे हैं शैतान हमें कलाम पाक से दूर रखना चाहता है अल्लाह ने फरमाया फैजा कराताना शैतान रज़ीम" और ये तीन आयतें एक दीगरी बताई अल्लाह ने इन्ना सुल्तान तवक्लून उन लोगों पर अल्लाह ने कहा कि इस शैतान का जोर नहीं चलेगा अल्लाजीना मनु वब तवक् जिनका अल्लाह पर ईमान है और अल्लाह पर तवक्कल है अल्लाह ने फरमाया उन पर शैतान का बस नहीं चलेगा आज मैं आप हम सब ग़ौर करें कि जब शैतानी जंगलों में हम फंसते हैं अल्लाह से दूर होते हैं अल्लाह को नाराज़ करने वाले काम करते हैं क्या हम उस वक़्त ईमान वाले और अल्लाह पर तवक्ल करने वाले होते हैं अल्लाह ने तो अल्ला कह दिया कि मुझ पर ईमान वाले और मुझ पर तवक्ल करने वालों का बड़ शैतान का दर नहीं चल सकेगा हमें गौर गौर कीजिए मेरे भाइयों मेरे अजीत इस बात पर उसके बाद जुमले में फरमाया कि इसका बस उन पर चलेगा इन सुल्तान हो अजीन तवल हु शैतान का बस तो उन पर चलेगा जो इसको अपना वली बनाते हैं जो इसको अपना दोस्त बनाते हैं इसको अपना हमदर्द गमगसार समझते हैं सोचिए मेरे भाइयों अल्लाह मुझे और हम सबको इस पनाह में रखे कि हम शैतान से दोस्ती इख्तियार करें इसीलिए जब हम में पाक शुरू करते हैं तो रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम भी क़ुरान की आयत है और शैतानिर रजीम भी क़ुरान की आयत है बिल्लाहि साइज़ शैतानिर रजीम कहा फिर अल्लाह के रसूल वसल्लम ने हमें बताया कि शैतानिर रजीम पढ़ा करो और बिस्मिल्लाह भी कुरान पाक की आयत है सूरह नमल में है जहाँ पर इन्नाहू इन्ना मिन सुलेमाना इन्ना सुलेमान व इन्नाहू बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम यहाँ हज़रत सुलेमान सभा को ख़त लिखते हैं उसे वहाँ पर लिखते हैं व इन्नाहू मिन सुलेमाना व इन्नाहू बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम और ये बिस्माई बिस्मिल्लाह आप देखेंगे कि कुरान पाक की हर सूरत से पहले लिखी हुई होगी जो हमें पढ़नी चाहिए हदीस मुबारक में हमें हमें तलकीन की गई है कि हर काम हम बिसमीम कह कर शुरू किया करें अल्लाह ताला की तरफ़ से ये बड़ी बाबरकत आयत है इसमें हर चीज़ में बरकत है और फिर जब हमारी बिसमिल्ला की आदत हो जाए तो फिर याद रखो कि बसमल्ला कहकर हम कोई ग़लत काम शुरू नहीं कर सकते इसके बाद कला में पाक शुरू होता है अलफिला अब ये एक बहुत इलमी बहस है ज़रा ग़ौर से समझू ये इसको ना इसमें के और फुखा के और मुफ्सरन के मुख्तलिफ़ राय हैं वो मैं आपके सामने बताता हूँ मुफसरीन का एक ग्रोह कहता है कि जैसे अलीफ़ला मीम है हा मीम यासीन नून या हा एन स्वाद स्वाद जहाँ जहाँ भी ये हरूफ़ तहजी आए हैं इनको हरूफ़ मुखात कहते हैं इन बाद मुफसरिन का ख़्याल है कि इनके मायने को अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता ये अल्लाह ने अपने कलाम पाक में नाजिल कर दिए हैं और ये मुतशा में से हैं इनके कोई मायने नहीं है हमें नहीं पता अल्लाह जानता है और इसलिए आप देखेंगे कि बाज़ जो तर्जुमे हैं उनमें जो लाम लीम या हामीम या फलाम रखा हो तो उनकी ब्रैकेट में लिखा हुआ होगा कि इनके मायने अल्लाह को मालूम है एक मुफस्सरीन का ये ग्रोह है वो कहता है हमें इसके मालूम मा, मालूम नहीं हमें इसके माने अल्लाह को मालूम है दूसरा मुफसरिन का करो ये कहता है कि देखिए जब अल्लाह कहता है लाम मीम हा या हा मीम अलीफ लाम रा स्वाद ये उस वक्त के अरबों को अल्लाह ने ये बताया कि देखिए ये वही हरूफ हैं जो तुम अपनी ज़बानों में इस्तेमाल करते हो अपनी जबान इसमें इस्तेमाल करके तुम ये कलाम पाक नहीं बना सकते ये कलाम हमने नाजिल किया है ये अलीफ अबजद वही हैं जो तुम भी बोलते हो मगर इस कलाम पाक जैसा कलाम तुम नहीं बना कर ला सकते फिर अल्लाह ने चैलेंज दिया उन्हें पहले दस सूरत हमको कहा और फिर एक सूरत पर अल्लाह ने कहा ऐसी बना के ले आइए और वो एक सूरत लाजमी नहीं कि सूरह बकरा हो इन ना भी हो सकती है उसके लिए भी चैलेंज है जिसमें ालिबा आठ नौ या दस लफ्ज हैं चौदह सौ साल हो गए कोई बना कर नहीं ला सका तो उनका कहने का मतलब है कि जहाँ भी ये हरूफ तहजी आती हैं अल्लाह उनको अरबों को बताना चाहता था कि देख लीजिए ये तुम्हारी जबान है उससे ही हमने पूरा कराम बनाया हुआ है मगर तुम इसके नज़ीर नहीं ला सकते ये दूसरा ग्रुप है तीसरा मुफसर इनका ग्रुप है उनका कहना ये है कि ये जो लफ्ज़ शुरू में इस्तेमाल होते हैं उस वक़्त जब कुरान पाक नाजिल हो रहा हो रहा था अरबों की सोसाइटी में ये आम था उनके खतीब और उनके शोरा अपने शेरों में और अपनी तकरीरों में ये आम लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे और उस वक़्त कहने वाले को भी और सुनने वाले को भी मालूम होता था कि अगर यहाँ पर अली फिल्म कहा गया है तो इसके क्या मानी होंगे ये गालिबन वो कहते हैं कि मुख्फ़ थे बाज़ चीज़ों के तो वो पहचान जाते थे और उन्हें मालूम होता था कि यहाँ पर बात करने वाला क्या बात करना चाह रहा है और उनकी दलील ये है कि आज भी जहाँ कहीं ज़मीन पर पुरानी जो अरबों की शायरी है या उनके कोई खुदबाज महफूज हैं वहाँ आज भी इस किस्म की जो है वो ये अस, ये इस्लूब मौजूद है वहाँ पर और फिर उसके बाद वो कहते हैं कि आप देख लीजिए कुफ़ार कुरैश ने यहूदियों ने मुश्किन मक्का ने बड़े बड़े इल्ज़ाम लगाए इस बात पर कि ये अल्लाह का रसूल ऐसे कर रहा है ये अल्लाह पर झूठ है ये तो पुराने ज़माने की कहानी है ये ये है ये वो है मगर ये इल्ज़ाम नहीं लगाया कि ये हरूफ कैसे हैं कि आप तो कहती हो ये हिदायत की किताब है और इसके माने तक आपको नहीं मालूम ये इल्ज़ाम कहीं भी अदीस में किसी मश्रक किसी काफर किसी अहले किताब का नहीं आया और उसके बाद वो कहते हैं कि सबसे बड़ी दलील ये है कि रिवायात में यह तक नहीं आता कि किसी सहाबी ने अल्लाह के रसूल अलैहि वसल्लम से ये जो है पूछा हो कि के रसूल ये हामीम और यासिन और नून और काफ़ ये क्या है वो ये कहते हैं ये इस बात की दलील है कि उस वक्त के अरबों को मालूम था इस बात का और फिर अगर हम क़ुरान पाक पर गौर करें तो वहाँ पर जब भी देखिए यस आलूना का यसालूना का या का अनिल अनिलन्फा, अनिलफाल हे महमदुस ये आपसे अनफ़ाल के बारे में पूछते हैं वसालूना का अनिल रूह यह आपसे रू के बारे में पूछते हैं वसालूना का अनिल यामा ये आपसे यतामा के बारे में पूछते हैं व ऐसा ललूना का माजा उहीून ये आपसे पूछते हैं कि हमारे हली हलाल क्या है भैया सालून का माजा यूनफ़ून ये आपसे पूछते हैं कि हम क्या खर्च करें ला के रहा में मगर कोई भी ऐसी एक आयत नहीं है जहाँ ये किसी ने पूछा हो या कुरान ने मेंशन किया हो कि या सालूना का माजा ला मीम या सालूना का माजा यासीन ऐसा कोई सवाल नहीं है तो उसके बिना पर यह कहते हैं कि ये कोई ऐसी चीजता नहीं है कि जो जिसके समझने पर जो है कुरान की हिदायत का मसला हो या कुरान की हिदायत डिपेंड करती हो यह उस वक्त का सुलूक था और उसके बाद एक बहुत ही खूबसूरत वो बात करते हैं वो ये कहते हैं कि चलिए आप ये भी समझ लीजिए अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह का कलाम है अल्लाह ही जानता होगा इसके बारे में मगर कुरान की वो आयात जो बिल्कुल साफ़ हैं बिल्कुल वाज़ हैं बिल्कुल समझने वाले हैं वो कहते हैं कि इखवान उस पर ही तदब्बर कर ले हम आप इन्हीं के पीछे क्यों पड़ गए कि इनके माने आपके समझ में नहीं आ रहे जिनके मानी समझ में आ रहे हैं उन्हीं पर गौर व तब्बर करके अपनी ज़िंदगी को कुरान के मुताबिक ढाल लें तो ये छोटी सी बहस थी इस बारे में इन शाह तला हमें तोफीक दे कि जो जो बातें आती रहेंगी उस पर हम मुफसल गुफ्तू कर सकें यहाँ तक ये दरस आजम पूरा कर रहे हैं अल्लाह खैर रखे इन शाह तल का जो दरस होगा वो क्ला ज़ुबेब् से शुरू करेंगे मेरे मालिक से दुआ है कि इस कुरान पाक को हम सब के लिए हमारे लिए ज़िंदगी पर ज़िंदगी गुजारने का शाहरा पर दीन इस्लाम पर चलने का और इसे अपने नूर से मनवर करने का रास्ता बनाए बना दे बना दे कुरान को मेरे लिए हम सब के लिए और सब मुसलमानों के लिए व बलागुल मुबीन व आखिर हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन